आज मैं दोस्तों काढ़ा बनाने जा रहा हूँ। ये दोस्तों देखिए, ये दूब है, ये दूब है। और ये जो दोस्तों जो है, ये तुलसी का पत्ता है, काली तुलसी है। ये दालचीनी है दोस्तों। ये देखिए कुटी हुई दोस्तों अदरक है। और ये जो है काली मिर्च है। इन सभी को देखिए दोस्तों, पानी गर्म हो चुका है। अब इसी में हम इसको डाल देंगे, डाल दे रहे हैं। ये बहुत देखिए दोस्तों, मैंने सब इसमें डाल दिया है।